तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। आज हम आ चुके हैं COC के इस गेम पर, जो कि अभी मैंने अभी अपडेट किया है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। तो दोस्तों, इस अपडेट में बहुत सारी चीज़ें नए हुई हैं, जैसे कि इसका साउंड, और ये और भी इफ़ेक्टिव हुआ है। सुना आपने? तो इसका साउंड जैसे ही चेंज हुआ है, इसके अंदर भी बहुत सारे चीज़ें चेंज हुए हैं, जो मैं आपको इस वीडियो में सर डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो ये रहा विलेज। तो आपको यहाँ पे साउंड सुना है, देखिए मैंने साउंड फुल रखा है, फिर भी आपको एक डिफरेंट साउंड सुनाई दे रही है। क्यों? क्योंकि इनका पूरा सिस्टम चेंज हो चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, जहाँ पे हम खरीदे थे ये पूरा चेंज हो चुका है। ट्रैप्स में ये बिल्कुल अभी अलग से आ रहा है। और एक बात कि इसमें जो था गॉब्लिन मैप, उसमें भी बहुत सारे नए चेंजेस आए हैं। जैसे कि ये वाला जो था, ये अभी इम्पॉसिबल हो चुका है। अभी इसको मतलब जीता नहीं जा सकता। तो अभी तो हम ये होम विलेज में तो देख लिए, अब चलते हैं नाइट विलेज में। इसमें तो ज़्यादा कुछ चेंज नहीं हुआ है, फिर भी चलो ये देखते हैं। इसमें भी इसी तरह से चेंज हो चुका है अभी। तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा कि COC में इतने बदलाव आ चुके हैं, तो मैं अभी आपको सब कुछ बता चुका हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं, गॉब्लिन का मैप भी बहुत बड़ा हो चुका है, और साउंड में काफ़ी इफ़ेक्ट चेंज आ चुके हैं इधर में भी। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहूँगा। तो दोस्तों, बाय, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।